मेरे शॉप में आज एक कस्टमर आया था। वो HP लैपटॉप लेकर, HP लैपटॉप में इंटरनल हार्ड डिस्क था, वो SSD में अपग्रेड होगा। तो 256 GB EPM का ही था मेरे पास, इसलिए 256 GB EPM का ही SSD लगाया। तो वो कस्टमर SSD लगा के बाद विंडोज़ नहीं लगाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम, वो उबंटू में अपग्रेड करेगा। उबंटू उसको अच्छा लगता है और उबंटू में वो अपग्रेड करेगा। विंडोज़ का उसका प्रॉब्लम है। आप ऐसे ही मोर वीडियो के लिए आप सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। थैंक यू।